हेलो गाइस, अगर आप इंस्टाग्राम यूजर्स हैं और गाइस आप इधर पे इंस्टाग्राम पर रील वीडियो देखते हैं और गाइस आपके रील वीडियो पर क्या रहता है, उसका वॉल्यूम आपको सुनाई नहीं देता है, इसका आवाज़ आपको सुनाई नहीं देता है। अगर आप इस पर क्लिक भी कर देते हो स्क्रीन पे तो आपको क्या रहता है, इसका आपको वॉइस सुनाई नहीं देता है कि इसमें क्या बज रहा है और क्या नहीं है। तो मैं आपको बताऊंगा कि आप इस प्रॉब्लम के लिए कैसे सही करोगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। इधर पे आपको सबसे पहले क्या करना है, पूरा बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद इधर पे आपको क्या करना है, इधर पे आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। जैसे ही इधर पे आप देख सकते हो प्ले स्टोर आ जाता है तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे ना तो इधर पे आपको क्या करना है, इंस्टाग्राम इधर पे सर्च कर लेना है। जैसे ही आपका इंस्टाग्राम आ जाता है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसके लिए आपको अपडेट कर लेना है। गाइस क्या रहता है, आप इंस्टाग्राम चलाते हो और इंस्टाग्राम में नया फीचर आ जाता है जिससे कि आप अपना इंस्टाग्राम अपडेट नहीं करते हो ना, तो कुछ इस तरीके से आपके इंस्टाग्राम में प्रॉब्लम आ जाता है। तो गाइस आपका प्रॉब्लम सही हो जाएगा। इधर पे गाइस मैं आपको अब दूसरा टेक्निक बताता हूँ जिससे कि आपका 100% आपका इंस्टाग्राम सही हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ वो सेटिंग क्या है और क्या तरीका है। इधर पे आपको क्या करना है, इधर पे आपको सबसे पहले सेटिंग वाला ब्राउज़र ओपन करना है। जैसे आप सेटिंग ब्राउज़र ओपन करोगे ना तो कुछ इस तरीके से ओपन हो जाता है। इधर पे आपको क्या करना है, इधर पे नीचे लेके जाना है। इधर पे आपको एक ऑप्शन दिखता है, इधर पे देख सकते हो मोड सेटिंग्स, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप मोड सेटिंग पे क्लिक करोगे ना गाइस, इधर पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा, इधर पे देख सकते हो ऐप मैनेजर, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करोगे तो आपका जितने भी मोबाइल के अंदर सारा एप्लीकेशन है इधर पे आपके सामने आ जाता है। तो इधर पे आपको क्या करना है, सबसे पहले इधर पे आपको इंस्टाग्राम ढूंढ लेना है। तो चलिए इधर पे मैं इंस्टाग्राम ढूंढ लेता हूँ। इधर पे देख सकते हो मेरा इधर पे इंस्टाग्राम आ चुका है। तो इधर पे आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे ना तो इधर पे आपको एक ऑप्शन दिखता है, इधर पे देख सकते हो स्टोरेज का, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करोगे ना तो इधर पे आपको दो ऑप्शन दिख जाता है, इधर पे आपको क्लियर डेटा दिख जाता है और इधर पे देख सकते हो क्लियर करके आपको ऑप्शन दिख जाता है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, क्लियर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो इधर पे देख सकते हो ये क्लियर हो रहा है। इसके बाद आपको ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है क्लियर डेटा। जैसे मैं बता रहा हूँ गाइस, आपको सेम ऐसे ही प्रोसेस करना है। अगर प्रोसेस ऐसे यूज़ नहीं करोगे ना तो आपका इंस्टाग्राम सही नहीं होगा। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे ना तो इधर पे आपको एक ऑप्शन आ जाता है क्लियर डेटा का, इधर पे देख सकते हो नीचे इधर पे क्लियर वाला ऑप्शन आ चुका है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आपका इंस्टाग्राम का जो इतना भी डेटा रहता है पूरा क्लियर हो चुका है। इधर पे आपको इंस्टाग्राम ओपन करना है। जैसे आप इंस्टाग्राम ओपन करोगे तो इधर पे आपको अपने आईडी लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा। तो चलिए इधर पे आपको जैसे ही आपने पहले जो आपका आईडी ओपन किया था आपको इधर पे आईडी ओपन कर लेना है। इधर पे देख सकते हो इधर पे मेरे आईडी का ऑप्शन आ चुका है जो कि मेरा एफबी अकाउंट से लिंक है। तो इधर पे सीधा डायरेक्ट ही बता रहा है। तो इधर पे आप पहले अपने आईडी ओपन कर लेना। इधर पे देख सकते हो मैंने आईडी ओपन मेरा हो रहा है कनेक्टेड टू फेसबुक। इधर पे देख सकते हो मेरा आईडी इधर पे ओपन हो चुका है। इसके बाद गाइस मैं इधर से आपको बताऊंगा कि मेरा ये इंस्टाग्राम का रील वीडियो चालू हो चुका है कि नहीं। इधर पे देख सकते हो रील वाला आपको इधर पे ऑप्शन अभी नहीं दिख रहा होगा क्योंकि गाइस इधर पे मैंने क्लियर डेटा कर दिया था। तो चलिए मैं इधर से आपको क्या करता हूँ, ये आपको इधर पे देख सकते हो रील वाला ऊपर से एक ऑप्शन आ रहा है, तो मैं इस पर क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ चल रहा है कि नहीं। बेबी आई एम प्रेग्नेंट। भीड़ लग गई महफिल में। इधर पे गाइस आप देख सकते हो मेरा रील वीडियो में जो प्रॉब्लम आ रहा था मैंने कितने आसानी से इधर पे सॉल्व कर लिया है। गाइस इसी तरीके से आप भी अपने जो रील वीडियो में आपको प्रॉब्लम आ रहा है प्ले करने में, आप भी इसी तरीके से उसके लिए सॉल्व कर सकते हो। सो गाइस आपके लिए कैसा लगा वीडियो, अगर ये वीडियो आपके लिए अच्छा लगा हो ना तो इस वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना क्योंकि गाइस मैं इसी तरीके की वीडियो लाते रहता हूँ। सो गाइस फिर जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।